मैं मिसिज सोनिया मोंगा, डॉटर इन लॉ ऑफ राकेश मोंगा, चंडीगढ़ से। मुझे 1.5 महीने से बहुत ज़्यादा खांसी थी। तकरीबन 3 बार मैंने एंटीबायोटिक कोर्स कर लिया, उसके बाद भी मेरी खांसी नहीं गई। पता नहीं किस टाइप की खांसी थी। तो अभी आज ही पापा रेनेटिस का काढ़ा लेके आए हैं और मैंने सिर्फ एक बार पिया है। ऐसा लग रहा है कि खांसी का नाम निशान नहीं है। इतना बेटर फील कर रही हूँ, इतना लाइट बहुत, और पीने में भी बहुत टेस्टी है।